ये भाई साहब चॉकलेट से दुनिया की कोई भी चीज आसानी से बना लेता है, लेकिन आज इस भाई साहब को उसकी एक पड़ोस वाली लड़की ने चैलेंज कर दिया कि तुम चॉकलेट से कुछ भी बना लेते हो, अगर तुम्हें सच में टैलेंट है तो आज मेरे लिए चॉकलेट से गुलाब का फूल को बनाकर दिखाओ, अगर तुमने बना दिया तो मैं तुमको मान जाऊंगी कि तुम्हारे पास टैलेंट है। फिर क्या था, ये भाई साहब लड़की की बात को सुनकर गुस्से से लाल हो गया और बनाने लग गया चॉकलेट की मदद से गुलाब का फूल। गाइस, जब तक ये भाई साहब चॉकलेट से गुलाब के फूल को बनाकर तैयार करता है, आप लोग जल्दी से कमेंट में बताओ आपको चॉकलेट खाना पसंद है फिर केक। जिसको मेरी तरह चॉकलेट खाना पसंद है वो वीडियो को लाइक करेगा, जिसको केक खाना पसंद है वो चैनल को सब्सक्राइब करेगा, जिसको दोनों पसंद है वो कमेंट में अपनी क्लास टीचर का नाम बताएगा। गाइस, क्या आप लोगों ने पहले कभी चॉकलेट से गुलाब के फूल को बनते देखा है? जैसे आप लोग गुलाब के फूल को देखोगे आप लोगों के तो एकदम से होश उड़ जाएंगे। तो इसमें बताना आप लोग चॉकलेट से क्या बनवाना चाहते हो। फाइनली गाइस, इस भाई साहब ने अपनी पड़ोस वाली लड़की के लिए चॉकलेट से गुलाब का फूल बना दिया है, जो दिखने में कितना गजब का लग रहा है ना।